वेलकम बैक टू माय चैनल। तो बहुत दिनों के बाद आज मैं आपसे बात कर रही हूँ, बहुत अच्छा लग रहा है। अभी तक मैं सिर्फ रेसिपीज़ पोस्ट कर रही थी, लेकिन अब मैं धीरे धीरे वापस से जो मैं पहले जैसे वीडियोस व्लॉग्स में करती थी पूरा, मैं वैसे ही करने वाली हूँ। तो दोस्तों मैं अभी आ गई हूँ एडिटिंग करने के लिए। तो आज हम लोगों ने बहुत ही बढ़िया गार्लिक चिकन एंजॉय किया, तो उसकी रेसिपी मैं आप लोगों के लिए आज लेकर आ रही हूँ। तो आप ज़रूर मुझे बताना कि कैसी लगी। एंड इट वॉज़ यम, आई एम टेलिंग इट वॉज़ यम, एवरीबडी एन्जॉयड इट अ लॉट। तो आप वो रेसिपी एंजॉय करना। तो अभी बस मैं एडिटिंग करने बैठ ही गई। तो ये देखिए मेरी वीडियो एडिटिंग का काम चल रहा है, जो एडिटिंग मैं अभी कर रही हूँ। तो कीप वॉचिंग एंड सपोर्टिंग, टेक केयर। तो शुरू करते हैं आज का ब्लॉग विद रेसिपी। बाकी की बातें बाद में, देखते हैं आज की वीडियो, शुरू करते हैं। तो आज बनाने जा रही हूँ गार्लिक चिकन। मैंने गार्लिक मटन की रेसिपी डाली हुई है, और गार्लिक चिकन आज है हमारा मेन्यू। तो इसकी है रेसिपी बहुत ही सिंपल। ये मैंने ले लिया है 750 ग्राम्स ऑफ चिकन, और इसके अंदर लेग पीसेस नहीं हैं, लेग पीसेस मैंने अलग करवाए हैं। तो वो फ्राइड की रेसिपी मैं आपको दिखाऊंगी अलग से। यहाँ पर मैंने टोमेटो ले लिए हैं, इनको पील कर लिया है और चॉप कर लिया है। मोटे मोटे पीसेस में कट कर लें, करीब 4 मैंने इसके अंदर टमाटर मीडियम साइज़ के लिए हैं। यहाँ पर मैंने ग्रीन चिलीज़ को ऐसे स्लाइस कर लिया है। धोने के बाद मैंने अदरक ले ली है कुछ टुकड़े, और लहसुन ले लिया है, इसमें खूब सारा लहसुन जाता है। मसालों में सिर्फ हल्दी, ब्लैक पेपर और नमक जाएगा, और तेल मैं लूँगी सरसों का तेल। तो मैंने कुकर चढ़ा दिया है, अब इसके अंदर मैं डालूँगी ऑयल। टमाटर और हरी मिर्ची में अच्छे से चिकन भून गया है। अब हम इसके अंदर डालेंगे हल्दी, आधा से थोड़ा सा कम चम्मच ही डालें, और 1 स्पून इसके अंदर जाएगा ब्लैक पेपर पाउडर, और नमक स्वाद अनुसार। अब इसको थोड़ा सा पानी डाल के हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। तो ये देखें कितना बढ़िया इसके अंदर कलर आ गया है। थोड़ा सा इसके अंदर ब्लैक पेपर पाउडर और डाला था, मुझे मैंने टेस्ट किया तो मुझे थोड़ा सा कम लगा। तो आप चेक कर लें, ऐसे ही बनाएं, और टेस्ट कर लें, अगर कम लगे तो आप डाल दे सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए तैयार हो रहा है, इसको अच्छे से भूनने देते हैं, और सीटी नहीं लगाएंगे, चिकन जल्दी से गल जाएगा क्योंकि इसका सारा पानी रिलीज हो चुका है। तो बस इसको अब भूनना है हमें अच्छे से। थोड़ा सा पानी और डाल देते हैं, उसको अच्छे से हम भून लेंगे, तो उसी पानी के अंदर ही गल भी जाएगा। तो मैंने इसके अंदर अदरक के टुकड़े भी डाल दिए हैं, ये इसी पानी के संग जो भी डाला है, इसको हम थोड़ा धीमे पे ढक के हम कुक होने देंगे। देखिए, और बढ़िया सा गार्लिक की चिकन तैयार हो जाएगा। तो चिकन के संग मैं बना रही हूँ रोटियाँ, फटाफट से गर्मा गर्म रोटियाँ मैं बना रही हूँ यहाँ पर। तो रोटी बना लेते हैं।